शुक्रिया। ये नहीं था, बस ये वार्म अप था ये बेसिकली। अरे एक मेरा मित्र था, पता नहीं कहाँ खो गया। हाँ, पॉकेट में, सॉरी। छोटा सा है, बहुत लोगों को नहीं पता है ये शायद। ये गेस करना आप क्या है, ठीक है? ये भी परफॉर्मेंस नहीं है, ये भी एक वार्म अप ही है। बता रहे कौन से फिल्म का है, ठीक है? शुक्रिया। अब स्टार्ट करते हैं जिसमें मेरा एक्चुअल स्किल है। ये कहानी है बचपन की, जब मैं स्कूल में पढ़ता था, नवोदय विद्यालय में। ये जर्नी वहाँ से स्टार्ट हुई थी। तो क्या हुआ था, कुछ हरकतें मैं करता था, वो मुझे खुद नहीं पता था, वो कुछ सीनियर भैया लोगों ने बताया था। तो शुरुआत हुआ था कि क्या होता था कि हम लोग प्लेट लेकर जाते थे मेस में खाना खाने के लिए। तो भैया लोग क्या होता रैगिंग करते थे। तो कुछ बता दिया दोस्त लोग कि अरे ये कुछ बोलता है। तुमने क्या बोलता है, तो बता के दिखा। तुमने कहा भैया कुछ नहीं, माफ कर दीजिए। अरे गाना गा, ये गाना नहीं गाता हूँ। अच्छा क्या करके दिखा, करके दिखा। तुमने की ठीक है भैया, जल्दी करो। एकदम गुस्सा में, ठीक है ओके भैया जल्दी करो। ठीक इस भाई लोग ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा कुछ होगा। अभी तो आपके एक्सपेक्टेशंस से और भी ज्यादा। तो बोले कि और क्या कर लेता है। तो हमने कि यार ये तो बहुत ज्यादा ये क्यूरियोसिटी हो गया मेरे अंदर, और मेरे लिए चैलेंज हो गया। तो चलो कुछ और ट्राई करते हैं। कुत्ता को मार दिया तो ऐसा चिल्ला रहा है, तो छोटा हुआ तो कैसे करेगा। तो हमने चलो करके दिखाओ। तो नेक्स्ट डे फिर भैया बोला, आप बोले कि चलो आज कुछ करके दिखाओ। तो बोलिए ठीक है भैया, आज क्या करेगा। हमने कि कुत्ता से ही स्टार्ट करूंगा। बोले क्या कुत्ता है क्या है। तो बोले कि चलो ठीक है, तो बोलो। तो मैं बोला जब कुत्ता एक दूसरे में झगड़ता है तो कैसे बोलेगा। खाना खा रहे जैसे, यहाँ सपोज आप पीछे से आए, कुत्ता छोटा जब माँ का दूध पीता है तो वो जो एक होता है कि माँ मुझे दूध पीना है, भाग रही, तो वो कैसे बोलेगी। इस टाइप का। तो भैया फिर कुछ नया करवाने लगे। तो बोले कि आज कुछ करके दिखाओ। तो आज मेरे पास कुछ था ही नहीं। अच्छा आप क्या किए थे, कुछ कहने के? आप क्या किए? मैं यही सारी चीजें जो है जानवर तो आकाश में देखा, तो बोला कि कुछ करके दिखाओ। तो मैं देखा इधर क्या करूँ देखो कौवा है। हाँ ठीक है भैया करता हूँ, जल्दी करो। तो ये भी हो गया। तो मुझे भी मजा आने लगा कि अरे यार जाओ, कुछ हो रहा है, कुछ और एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो मैंने दो बिल्ली को देखा। तो वो बिल्ली आपस में झगड़ रही थी। तो वो कुछ ऐसे बोली, तो ये हुआ। तो जब बिल्ली नॉर्मल बोलेगी तो वो कैसे बोलेगी। जब मुर्गा कैसे बोलेगा सुबह सुबह।
शुक्रिया।